इस वीडियो में हम लोग स्पाइनल मैनिपुलेशन और लिम्ब का एडजस्टमेंट कर रहे हैं, जो इसका ये क्लिप दिखाया जा रहा है। दर्द एवं लकवा के पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि लोग यूट्यूब और सोशल नेटवर्क या गूगल वगैरह से सर्च करके मेरे पास आते हैं। ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है देख करके कि कम से कम इतना भरोसा लोग मेरे पे कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। और इसीलिए मैं ये सारी क्लिप्स और वीडियो लोगों को डालता रहता हूँ। जो भी लोग मेरे पास जुड़ रहे हैं उनका धन्यवाद। और मैं जितना जानता हूँ दर्द एवं लकवा के लिए कुछ समाज में अच्छा कर सकूँ तो मैं सौभाग्यशाली मानूँगा। और ये बहुत अच्छी बात है कि लोग कई जगह से तकलीफ़ में परेशान होकर के रहते हैं, आते हैं, अपने आराम पाते हैं और बहुत अच्छा लगता है। तो मेरे लिए धन्यवाद आप सभी को।